हेलो गाइस, तो आज वीडियो में आपको बताऊंगा विश्व के सबसे भूतिया जंगल के बारे में। विश्व का सबसे भूतिया जंगल हवैया बसीरू है, जो कि रोमानिया में है। और यहाँ के निवासियों का मानना है कि यहाँ पर रात को इस जंगल से रोने की आवाजें और डरावनी आवाजें भी आती है। और यहाँ पर बॉलीवुड फिल्म राज4 की शूटिंग भी होने वाली थी, लेकिन यहाँ की सरकार ने मना कर दिया, क्योंकि सरकार भी डरती है कि इस जंगल में किसी के कुछ हो ना जाए। क्या आपको पहले से इस फैक्ट के बारे में पता था? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि आपको ऐसी वीडियो की अपडेट मिलती रहे।